लोग आज मैं आप लोग बताता हूँ टॉप 3 बेस्ट एक्ट्रेस इन हरियाणा स्टेट, जो भाई उधर पर बहुत ज़्यादा फेमस हैं और भाई सेल भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो भाई चलो शुरू करते हैं। थर्ड नंबर पे आता है भाई फार्म ट्रैक का 60, जो भाई कभी किसानों को नहीं करता निराश और पावर लगाता है बहुत ज़्यादा। और सेकंड नंबर पे आता है भाई स्वराज का 855, जो भाई दम के वहाँ में तो कुछ कह ही नहीं सकते, इतनी ज़्यादा पावर लगाता है और परफॉर्मेंस भी बहुत तगड़ी देता है। और यदि फर्स्ट देखना चाहते हैं और हनुमान जी के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय श्री राम लिखना ना भूलें। फर्स्ट है भाई जॉन डियर 5050D टोचन किंग नीशू भाई का ट्रैक्टर, जो भाई बहुत ज़्यादा फेमस है अपने हरियाणा रीजन में।